तो अभी हम हैं झारखंड के लोध जलप्रपात, जो कि झारखंड के लातेहार ज़िला में स्थित है। ये जो जलप्रपात है, इसका पानी का आवाज़ सिर्फ आप लोग सुनिएगा, है ना। वीडियो तो नहीं दिखेगा, लेकिन सिर्फ आप लोग पानी का आवाज़ सुनिएगा, फील कीजिएगा और एक सुकून महसूस होगा आप लोगों को, है ना। तो देखिए, इसका सिर्फ आप लोग इसका आवाज़ महसूस कीजिए, फील कीजिए पानी का, है ना।